हमने सोचा चलो सीनियर के साथ जूनियर भी रहे, तो जिंदगी भर हम लोगों के पास तुम लोग भी काम करो। मैं आपको रिसीव करने के लिए भी खड़ा हूँ। थैंक यू सो मच। लेकिन हम वेट करते हैं 10:30 से, ये लोग इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। बैडमिंटन खेलते हैं हमारे साथ बड़े फिलहाल केजरीवाल आ रहे हो 5-10 मिनट लगेंगे। इसमें भी है, आपला तर सिक्युरिटी काय करा बसू